Good morning, students. Work from home online classes from St. Angel's Public School. Students, we have completed first and second chapter in the classroom. Today we are going to start the third chapter, that is deep water. The chapter has been written by William Douglas. The lifespan of Douglas was 1898 to 1980. He was born in Maine, in Minnesota. After graduating with a Bachelor's of Art in English and Economics, he spent 2 years teaching high school in Yakima. Means after taking the graduation degree, means completing his BA in English and Economics, he joined the profession of teaching in high school in Yakima. Yakima is the name of city. It is located in the southeast of Washington in US. However, he got tired of this and decided to pursue a legal career. However, means halaki baad mein, he got tired. Tired means exhausted. Tang aa jana kisi cheez se ya usme interest na aa jana, usme thak jana. Then he decided to pursue. Finally, unhone decide kiya that he wants to join a career in legal. Means कानूनी लाइन में अपना करियर बनाने का उन्होंने डिसाइड किया. ही मेट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट एट येल एंड बिकेम एन एडवाइजर एंड फ्रेंड टू द प्रेजिडेंट. डू यू नो हु इज फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट वॉज द US प्रेजिडेंट फ्रॉम 1933 टू 1945. सो विलियम डगलस वॉज his friend and he was now an advisor. Douglas was a leading advocate of individual rights. Douglas ek bahut hi famous vakil bane. Individual rights means manav adhikaron ke. He retired in 1975 with a term lasting 36 years and remained the longest serving justice in the history of the court. And in 1975 he was retired. वो retire होते हैं after 36 years services, means after 36 year की services complete करने के बाद, which is the longest serving justice, means in this way वहाँ के इतिहास, वहाँ की court के इतिहास में सबसे लंबी समय अवधि तक वो judge के रूप में बने रहे. The following excerpt is taken from Of Men and Mountains by William O. Douglas. And this excerpt means this chapter, Deep Water, has been taken from his a long essay, that is Of Men and Mountain by William O. Douglas. This is the full name of the writer, William Orville Douglas. It reveals how as a young boy, William Douglas nearly drowned in a swimming pool. In this chapter, we are going to read that in his childhood, an incident was happened with Douglas when he was drowned in a swimming pool. In this essay, he talks about his fear of water and thereafter how he finally overcome it. Is chapter mein he talks about, means वो हमसे बात करते हैं अपने water phobia के बारे में and how he win it. Now notice how the autobiographical part of the selection is used to support his discussion of fear. Notice autobiographical. Do you know what is biography? Biography is an account of the series of events making up a person's life. Means किसी भी इंसान के बारे में, किसी भी व्यक्ति के बारे में, उसकी लाइफ में होने वाली घटनाओं का जो विवरण है वो होता है बायोग्राफी. When all these incidents were written by the person himself, then it is called autobiography. And the word autobiographical means related to biography, means अपनी आत्मकथा से संबंधित. Part of selection is used to support the discussion of fear. Means इस chapter में जो उनका डर था उस समय, उनका अपना जो ओन एक्सपीरियंस उन्होंने हमसे शेयर किया है वो हमें नोटिस करना है. नाउ कम टू द चैप्टर. इट हैड हैपेंड व्हेन आई वाज 10 और 11 इयर्स ओल्ड. ये घटना
तब घट चुकी थी जब मैं 10 या 11 साल का था. आई डिसाइडेड टू लर्न टू स्विम. मैंने निश्चय किया था कि मुझे स्विमिंग सीखना है. देयर वॉज अ पूल एट YMCA इन याकिमा दैट ऑफर्ड एग्जैक्टली द अपॉर्चुनिटी. देयर वॉज अ पूल मीन्स स्विमिंग पूल एट YMCA. नाउ द फुल फॉर्म ऑफ YMCA इज यंग मैंस क्रिश्चियन एसोसिएशन एंड इट वॉज अ स्विमिंग पूल रन इन सिटी याकिमा दैट ऑफर्ड एग्जैक्टली द अपॉर्चुनिटी. एग्जैक्टली मीन्स सेम एज आई वॉन्ट. जैसा मुझे चाहिए था बिल्कुल वैसा ही. अपॉर्चुनिटी मीन्स चांस. तो बिल्कुल वैसा ही एक चांस मुझे इस पूल पर मिल रहा था बिकॉज ही वॉज द बिगिनर, है ना. द याकिमा रिवर वॉज ट्रेचीरियस. द याकिमा रिवर विच फ्लो इन US और इन द सिटी ऑफ याकिमा वॉज ट्रेचीरियस. ट्रेचीरियस मीन्स वेरी डेंजरस एंड वेरी डिसेप्टिव बिकॉज नंबर ऑफ ड्राउनिंग इंसिडेंट्स वर हैपन्ड इन दिस रिवर. मदर कंटिन्यूअली वॉर्न्ड अगेंस्ट इट एंड केप्ट फ्रेश इन माई माइंड द डिटेल्स ऑफ ईच ड्राउनिंग इन द रिवर. एंड द राइटर्स मदर रेगुलरली इन्फॉर्म्ड हिम अबाउट द ड्राउनिंग इंसिडेंट दैट हैपन्ड एट दैट रिवर टू द राइटर. सो इस तरीके से उनकी मदर उनके दिमाग में हर एक चीज़ को क्लियर रखती थी कि किस तरीके से कौन सी ड्राउनिंग वहाँ पर हुई है. बट द YMCA पूल वॉज सेफ. बट द पूल YMCA वॉज क्वाइट सेफ फॉर द बिगिनर्स. इट वॉज ओनली 2 or 3 feet डीप एट द शेलो एंड. क्यों था ये सेफ? बिकॉज इट वॉज ओनली 2 or 3 feet डीप एट द शेलो एंड. एंड वाइल इट वॉज 9 feet डीप एट द अदर. बिकॉज द पूल YMCA वॉज नॉट मच डीप एट वन एंड एंड द अदर एंड इट इज 9 feet डीप. द ड्रॉप वॉज ग्रेजुअल. ड्रॉप मीन्स स्लोप. द स्लोप जो वाटर पूल का स्लोप था वो बहुत ही ग्रेजुअल मीन्स एक सिस्टमैटिक वे में था, प्रॉपर वे में. आई गॉट अ पेयर ऑफ वाटर विंग्स एंड वेंट टू द पूल. मैंने वाटर विंग्स लिए, वन पेयर लिया वाटर विंग्स का और मैं पूल पर पहुंच गया. आई हेट टू वॉक. हेट आई हु इज आई हियर. आई हियर रेफर्स टू विलियम डगलस. हेटेड. आई हेटेड मीन्स आई डिसलाइक्ड टू वॉक. मुझे पसंद नहीं था चलना. कैसे कैसे चलना पसंद नहीं था? नेग्ड इनटू इट एंड शो माय स्किनी लेग्स मींस विदाउट क्लोथ्स. आई डिड नॉट लाइक टू वॉक इन द वॉटर पूल एंड शो माय स्किनी. स्किनी हियर वीक एंड थिन लेग्स. बट आई सबड्यूड माय प्राइड एंड डिड इट. लेकिन फाइनली द राइटर ओवरकम और द कंट्रोल. सबड्यूड मीन्स कंट्रोल्ड हिज प्राइड. अपने प्राउड को, अपने एक घमंड को उन्होंने कंट्रोल किया एंड डिड इट. और वैसा ही किया जो जरूरी था.